अदनान भाई, आज आपको बताते हैं कि ये टेम्परेचर गन कैसे यूज़ करते हैं। देखो, यहाँ पे ये बैटरी लगेगी। ये नई टेम्परेचर गन है। तो बैटरी इसमें पहले बैटरी लगाएंगे। इसमें बिल्कुल इजी होता है, कुछ नहीं। इसमें दो कनेक्टर होते हैं, उसमें कनेक्ट करके बैटरी लगा देंगे। अभी देखो, ये बैटरी लग के पूरी रेडी हो गई। अब इसको चालू कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूँ। इसमें ये एक बटन होती है आगे, बस इसको ऐसे पुश करेंगे, फिर देखो इधर लाइट आ जाएगी। अभी हमें चेक कैसे करना है, एसी के सामने लगाएंगे सप्लाई टेम्परेचर। ये देखो लाइट जल रही है, लाइट दिख रही है। एसी का टेम्परेचर आपको रूम का टेम्परेचर दिखा दें। रूम का टेम्परेचर अभी हमारा 22 है, 29। जो हम लोग दीवार में या कहीं पे भी लगा के चेक करेंगे तो वो रूम टेम्परेचर होगा, और एसी के ग्रिल में लगाएंगे तो वो सप्लाई टेम्परेचर होगा। देखो 6 पॉइंट टेम्परेचर, 8 पॉइंट ऐसे आ रहा है।